अपने के शुभ नाम? हमर नाम बिंदेश्वर पासवान। अपने सभी आंदोलन जो कहने छियै से एकर वजह एकर अपने सबके की त्रुटि भेला से आंदोलन पर उतरल छियै? हम भूमिहीन दलित कुंबासी छी जी। इतने नहीं जी। मतलब हर गांव में 10% 12% भूमिहीन दलित है, भूमिहीन कुंबासी अन्य जाति है। जी। सरकार से हम सब बार हम सब कितने बेर जनकपुर में आंदोलन के लिए, जी, लेकिन सरकार सुन नहीं रहा है हमार बात। जी। हम भूमिहीन दलित होइतो में सरकार से अपन हक अधिकार मांगतो में सरकार संविधानों में लिखने हैं कि भूमिहीन दलित के चाहे भूमिहीन अन्य जाति कुंबासी तरह सबके जमीन देवे प्लस घर बनावे। हमरा सबके बार सरकार मतलब एहने करते करते बार सुकुम्बासी आयोग बनी है हर नगर अथी में सादर मकान में, लेकिन केकरा ला बनी है कि नेता सब जो बरगढ़ के मंत्री सब ओकरे कोनो न लड़ फूट के ओकरे मतलब हित प्रेमी आदमी सबके भूमि आयोग के अथी में ऑफिस में ड्यूटी लगाई है। ओकर तो जे आदमी से तो तलब खाई है, लेकिन काम केकर करी है एकोटा भूमिहीन दलित के नहीं करी है। करी है केकर जे ओकर जे बड़का सोर्स वाला आदमी तरह सबके बड़े मतलब जे खेत पथार है घर आरिया लानी है वो जमीन ओकरा नाम से रजिस्ट्रेशन करी है। लेकिन दलित ओहने भूखे रास्ता पर बवा रहा कहते दलित सब रास्ता में बैठ के खाना खाए जो करने हैं, रह के जगह नहीं है। एक घर में 10 आदमी 8 आदमी है केना मतलब यह सिस्टम नेपाल के मतलब गरीब सबके कि एक घर में 10 सूत पति पत्नी सब बाल बच्चा सब ई सिस्टम बहुत हमरा खराब लगी है। ताहि दुआरे जे सरकार हमर हक अधिकार जे है बार हमरा सबके कोनो बजट अभी है हमरा सबके अनुदान अभी विदेश से अनुदान के जानकारी नहीं हो दैया। भूमिहीन के जे सरकार अथी बनैले है सिस्टम से नहीं दे रहा है। दैया केकरा तो धनिक सबके दैया बड़े बीघा के बीघा जंगल में सब ओकरा सबके नाम से रजिस्ट्रेशन कर रहा है। आ जे हक हमरा सबके है सब मिल नहीं रहा है। हमरा सबके कनी मनी खेत पथार कर चीज वैसे टाइम पर खाद नहीं मिल रहा है, पानी नहीं मिल रहा है, रह के जगह नहीं है। इतने कहत हम सबके साथी भाई सबके नमस्कार करें। अपने सब जना कि देख लेलो स्थानीय वासी सब सुकुम्बासी सबके गुनासो और सरकार प्रति आक्रोशित और पराग देनाए यदि सरकार अपने टाइमली इनका सबके समस्या के समाधान केने रहती है, समस्या के हाल बुझले रहती है तो आई इनका सबके आंदोलन करे के नौबत नहीं आल रहती है। और इनका सबके जे मांग है इनका सबके जे अभी तकला में ये सब अपन कर्तव्य निर्वाह करने हैं तेहने हमरा सबके चाहना है कि हमरा सबके वीडियो मार्फत संपूर्ण निकाय में पुगे, संपूर्ण सरकार में पुगे, देश विदेश में भी पुगे। और हम तो ये बार सामाजिक वीडियो अभियान कार्यक्रम चलेने रहे छी। हमरा ये वीडियो के अपने सब लाइक आ सब्सक्राइब शेयर सेहो कर देवे। और अपने सबसे अपेक्षा है दर्शकबिन कि अपने सब शेयर सब्सक्राइब लाइक नहीं करे छिए तो हमरा सबके कार्यक्रम बनाबो में कार्यक्रम करो में कनी त्रुटि बुझाइत रहे छे, मन छोटा भ जाए छे। एके लेल हम अपने सबके समक्ष आजू के जे ई कार्यक्रम आंदोलन के जे हम संपूर्ण वीडियो अपने सबके देखलिए एते बात कहत अपने सब वीडियो देखब और शेयर करब। धन्यवाद, नमस्कार। जनक चौक में व्यापक 3 दिना से आंदोलन के जारी केने हैं। एकरा सबके मांग हक हित की छे हम कुछ जाने के लेल कुछ देखावे के लेल अपने सबके समक्ष उपस्थिति भ गेलों हैं। अब एकरा सबसे कुछ बात सब जानब हम ई वीडियो बनाकर संपूर्ण दर्शक में राखब, सरकार में संबंधित निकाय में जाए ए चीज़ के सूचित होए और जागरण होए, जनता समक्ष जागे और देखे। विभिन्न जगह से सब उपस्थिति भकर जे सुकुम्बासी सब जे आयल छथि सब इनका सबसे कुछ बातों हम जानब जे वास्तविकता की छे अपने सब आंदोलन के रूप कैला ले छिए। हम कुछ इनका सबसे सवाल जवाब क अपने सबके समक्ष राखब। राम नारायण महाराज घर है भमरपुरा। हम सब गरीब परिवार के छी। में हम सब मतलब नहीं जगह नहीं जमीन, बाल बच्चा नहीं पढ़ाई नहीं लिखाई, कथू नहीं, दलित के कोटा ये देख है, लेकिन सरकार हमरा सबके एगो सुइयो डोरा नहीं दै छै। खास कथी कहू रहे के व्यवस्थे ना, जकरा घरे नहीं तो ओकरा कथी रहते। अब ये कहे छी हम सब कथी कहू।
तो ये आंदोलन अपने सब क्या दिन से लगातार कर रही अब अभी तो ओना तो छी 2 बरी से बैठल है लागल छी, लेकिन अभी 3 दिन से ई जारी। कोनो सरकार दिसन से कोनो प्रतिनिधि आबि के अपने के संबोधन केलकै कि नहीं? कोनो सरकार नहीं अले, अब एगो दाता कोई अले तो कनिका कुछ दऽ देलकै ना, तो भूखा तो छीते छै। ये अनशन में भी जारी से। हाँ। अपने के नाम? शैल कुमारी धनकार, उत्पादने वाला। जी कहू तो की समस्या है अपने सबके? ये आंदोलन केने समस्या छियै? ये है, हम 2 बरस आंदोलन में लागल छियै। आ देखियो हम सुन घर भाड़ा लऽ के रहै छियै, या तऽ घूमै छियै। आ बिहान अब सुपा बेचऽ जाइ छियै, तऽ चौके पर रह जाइ छियै, कहुआ जाइ छियै तऽ कहै छै यहाँ के घर दुआर नहीं छै, जनकपुर में रह जाइ छियै बाटो में। तो केकरो घर में जाइ छियै तऽ कहै बोली अहाँ बोल जाओ बोलू, तो कते कहीं बच्चे पकड़ चलि आयल है, कते कहीं नहीं बोलू जाओ भिखार है। तो देखियो अनका घर में कई घड़ी रहबे, कई घड़ी अथी करबे। देखियो जंगल काट के लोग रहे है, वही जंगल में हमरा सुन के अधिकार नहीं है। पहाड़ी के भा जाए है, मधेसी के नहीं होए है, तो मधेसी कथी करे? ऊ जाए है तो पहाड़ी के चिन्ह है, आ ई नेपाली के चिन्ह अपना मधेसी के चिन्हबे नहीं करे है। ए बोल मधेसी बोलू कथी करते? वो बाटो काट का, वो खेत काट का, वो जथा जमीन बना ले है, वो सरकारी जमीन के अपन बना ले है। ओकरा दे तो वही में अधिकार तो हमरो भेले, वही जमीन में ओकरा हासिल होते तो हमरो हासिल करो। भले वही सरकारी जमीन में ओकरा देने है, 4 घर बसौने है, 4 घर बसौने है, तो जते दलित है में सुकुम्बासी हमरो सुन के बसा दो। तो ओकरा बसेते तो हमहूँ सुन जबरदस्ती बजबे, गोली अते, गेठा अते, जे अते, मरबे बाट पर जरबे, कते पुलिस अते, थाना अते, हम सुनाब हटबे नहीं। हमरा तरफ से एक भेले, हम स्वीकार करै छी।